सांस बाहर। उस तरफ बाजू पूरा ऊपर। जी जनाब, हेलो एवरीवन, दिस इज सलमान फरोज, आई एम एन एक्सरसाइज फिजियोलॉजिस्ट एंड कायरोप्रैक्टर। ये थी हमारे पेशेंट हैं, इनका नाम है जी जोशवा निशात साहब। ये हमारे पास अपने ट्रीटमेंट के लिए आ रहे हैं। इनसे ज़रा पूछते हैं इनकी तबीयत कैसी है और इनके सिम्टम्स क्या थे। जी जनाब जोशवा साहब, आपको क्या प्रॉब्लम थी? मेरे नेक में और नेक से थोड़ा सा नीचे बैक में पेन थी। तकरीबन 3 हफ्ते हो गए हैं तकरीबन हमें मुझे आते हुए इधर। तो उससे पहले दर्द में तकरीबन अब फ़र्क पड़ गया। 80% तक जो है ना मेरी पेन ख़त्म हो गई है। बाकी एक्सरसाइजेज हैं ये जो बताई हैं इन्होंने, वो मैंने की हैं, जिसकी वजह से मुझे बड़ा फ़र्क पड़ा। जो पेन है वो काफ़ी कम हो गई है और उन्होंने मुझे कहा है कि आहिस्ता आहिस्ता जितनी एक्सरसाइज करेंगे उतनी जल्दी जो है ना आपको फ़र्क पड़ेगा। और इस 3 वीक में हमने अभी तक सेशन कितने हुए हमारे आज? 3 वीक में मेरे ख्याल से ये चौथा सेशन है हमारा। ऐसे चौथा 4 हो गया, 5वां सेशन। 5वां सेशन है। ठीक है जनाब जोशवा साहब, आपसे इंशाअल्लाह